ବନ୍ଧୁର ପିଲାମାନେ ଆମେ ଏବେ ସାଇନ୍ସର କୋଷ ଏବଂ ଏହାର ସଂଗଠନ ବିଷୟରେ ପଢୁଛୁ। ୟା ପୂର୍ବ କ୍ଲାସରେ ଆମେ କେତେକ କୋଷ ଅଙ୍ଗିକା ବିଷୟରେ ପଢିଥିଲେ, ମାଇଟୋକଣ୍ଡ୍ରିଆ, ଭାକ୍ୟୁଲ, ଏଣ୍ଡୋପ୍ଲାଜମିକ ରେଟିକୁଲମ ଏବଂ ଗଲଗି ବଡି। ଆଜି ଆମେ ରାଇବୋଜୋମ ବିଷୟରେ ପଢିବା। ରାଇବୋଜୋମର ଆକାର ହେଉଛି କ୍ଷୁଦ୍ର ଦାନା ସଦୃଶ। ଏହା କୋଷ ଜୀବକ ମଧ୍ୟରେ ମୁକ୍ତ ଭାବରେ ଥାଏ ଏବଂ ଆଉ କେତେକ ଅଛନ୍ତି ଯେ କି ଏଣ୍ଡୋପ୍ଲାଜମିକ ରେଟିକୁଲମ ସାଙ୍ଗରେ ମିଶିକି ଥାନ୍ତି। ଯେହେତୁ ଏଣ୍ଡୋପ୍ଲାଜମିକ ରେଟିକୁଲମ ସାଙ୍ଗରେ ମିଶିକି ଥାନ୍ତି, ତାଙ୍କୁ ରଫ୍ ଏଣ୍ଡୋପ୍ଲାଜମିକ ରେଟିକୁଲମ ବୋଲି କୁହାଯାଏ। ଏଟା ହଉଛି ଆମ ପ୍ରାଣୀକୋଷ। ପ୍ରାଣୀକୋଷରେ କୋଉଠି ଥାଏ ଆମେ ଚିତ୍ରରେ ଦେଖିବା। କୋଷ ଭିତରେ ନ୍ୟୁକ୍ଲିୟସ ଆମେ ଜାଣିଛୁ। ନ୍ୟୁକ୍ଲିୟସକୁ ବା ନ୍ୟୁକ୍ଲିୟସର ଝିଲିକୁ ଲାଗି ଏଣ୍ଡୋପ୍ଲାଜମିକ ରେଟିକୁଲମ ଅଛି। ଏଣ୍ଡୋପ୍ଲାଜମିକ ରେଟିକୁଲମରେ କେତେକ ରାଇବୋଜୋମ ଲାଗିକି ଥାନ୍ତି ଏବଂ ଆଉ କେତେକ ଅଛନ୍ତି ଯାହା ମୁକ୍ତ ଭାବରେ ଥାନ୍ତି। ଯୋଉ ରାଇବୋଜୋମ ଏଣ୍ଡୋପ୍ଲାଜମିକ ରେଟିକୁଲମ ସାଙ୍ଗରେ ମିଶିକି ଥାଏ ତାକୁ କୁହାଯାଏ ରଫ୍ ଏଣ୍ଡୋପ୍ଲାଜମିକ ରେଟିକୁଲମ। ରାଇବୋଜୋମକୁ ସେଲ୍ର ପ୍ରୋଟିନ୍ ଫ୍ୟାକ୍ଟ୍ରି ବୋଲି କୁହାଯାଏ, କାରଣ ରାଇବୋଜୋମ ପ୍ରୋଟିନ୍ ତିଆରି କରିଥାଏ ବା ଆମେ ପୁଷ୍ଟିସାର ଯାହାକୁ କହୁଛୁ ସେଟା ରାଇବୋଜୋମରେ ତିଆରି ହେଇଥାଏ। ସେଥିପାଇଁ ତାକୁ ସେଲ୍ସ ପ୍ରୋଟିନ୍ ଫ୍ୟାକ୍ଟ୍ରି ବୋଲି କୁହାଯାଏ। ଆମେ ଦେଖିବା ଏବେ ରାଇବୋଜୋମ କୋଉଠି ତିଆରି ହୁଏ। ଏଇଟା ହଉଛି ପ୍ରାଣୀକୋଷର ଚିତ୍ର। ପ୍ରାଣୀକୋଷର ମଝି ଭାଗରେ ଅଛି ନ୍ୟୁକ୍ଲିୟସ। ନ୍ୟୁକ୍ଲିୟସ ଭିତରେ ଅଛି ନ୍ୟୁକ୍ଲିଓଲସ୍ ବା ତାକୁ ନିନ୍ୟଷ୍ଟି ବୋଲି ଆମେ କହୁଛୁ। ନିନ୍ୟଷ୍ଟି ଭିତରେ ପ୍ରଥମେ ଦିଟା ସବ୍ ୟୁନିଟ୍ ଅଲଗା ଅଲଗା ଭାବରେ ତିଆରି ହେଇଥାଏ। ଗୋଟେ ହଉଛି ଲାର୍ଜ ସବ୍ ୟୁନିଟ୍, ଆଉ ଗୋଟେ ହଉଛି ସ୍ମଲ୍ ସବ୍ ୟୁନିଟ୍। ତାହା ଯେତେବେଳେ ନ୍ୟୁକ୍ଲିୟର ମେମ୍ବ୍ରାନର ପୋର ଦେଇକି ବାହାରି ଆସେ, ଦିଟା ମିଶିକି ଗୋଟେ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ରାଇବୋଜୋମ ତିଆରି ହୁଏ। ପ୍ରଥମେ କିନ୍ତୁ ତାହା ଅଲଗା ଅଲଗା ତିଆରି ହେଇଥାଏ। ନ୍ୟୁକ୍ଲିୟସ ଭିତରୁ ସାଇଟୋପ୍ଲାଜମକୁ ଯେତେବେଳେ ଆସେ, ସେତେବେଳେ ମିଶିକି ଗୋଟେ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ରାଇବୋଜୋମ ତିଆରି ହୁଏ। ଏଇଟା ହଉଛି ରାଇବୋଜୋମର ଚିତ୍ର। ଗୋଟେ ଲାର୍ଜ ସବ୍ ୟୁନିଟ୍, ଆଉ ଗୋଟେ ହେଲା ସ୍ମଲ୍ ସବ୍ ୟୁନିଟ୍। ରାଇବୋଜୋମ କେମିତି ତିଆରି ହେଇଥାଏ ନା, ଆର୍ଏନ୍ଏ ଆଉ ପ୍ରୋଟିନ୍କୁ ମିଶିକି, ପ୍ରୋଟିନ୍କୁ ନେଇକି ରାଇବୋଜୋମ ତିଆରି ହେଇଥାଏ। ଆମେ ବି ଦେଖିବା ଆର୍ଏନ୍ଏ। ଆର୍ଏନ୍ଏ ଆର୍ଏନ୍ଏରେ କଣ କଣ ଥାଏ, ଏନ୍ଏ ଆମେ ପଢିବା ପ୍ରୋଟିନ୍ ସିନ୍ଥେସିସ୍ ବା ଆର୍ଏନ୍ଏ କେମିତି କେମିତି ରାଇବୋଜୋମ କେମିତି ପ୍ରୋଟିନ୍ ତିଆରି କରେ, ସେତେବେଳେ ଆର୍ଏନ୍ଏରେ ଭୂମିକା ଅଛି। ଆମେ ଦେଖିବା ଆର୍ଏନ୍ଏରେ ଗୋଟେ ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର। ଆର୍ଏନ୍ଏରେ ତିନିଟା ଜିନିଷ ଥାଏ, ଗୋଟେ ହେଲା ପଞ୍ଚଅଙ୍ଗାର ବିଶିଷ୍ଟ ଶର୍କରା, ଯବକ୍ଷାରୀୟ କ୍ଷାରକ ଏବଂ ଫସ୍ଫେଟ୍। ଏଇ ତିନିଟା ମିଶିକି ଆର୍ଏନ୍ଏ ତିଆରି ହେଇଛି। ଏଇଟା ଆମେ ଦେଖୁଛୁ ଯୋଉ ଫିତା ଭଳିଆ ଗୋଟେ ଦେଖାଯାଉଛି, ଏଇଟା ହଉଛି ଆମର ସୁଗର ଫସ୍ଫେଟ୍ ବ୍ୟାକ୍ବୋନ୍। ଏ ଯୋଉ ଆମେ ପଢିଲେ ପେଣ୍ଟୋଜ୍ ସୁଗର, ଆଉ ଗୋଟେ ହେଲା ଫସ୍ଫେଟ୍, ଏ ଦିଟା ମିଶିକି ତାର ବ୍ୟାକ୍ବୋନ୍ ତିଆରି ହେଇଛି। ଫିତା ଭଳିଆ ଯୋଉ ଦେଖାଯାଉଛି ଏଇଟା ହଉଛି ତାର ବ୍ୟାକ୍ବୋନ୍। ଏଇଥିରେ ବିଭିନ୍ନ ଯବକ୍ଷାରୀୟ କ୍ଷାରକ ସବୁ ଲାଗିକି ଅଛି, ନାଇଟ୍ରୋଜିନସ୍ ବେସ୍ ବା ଯବକ୍ଷାରୀୟ କ୍ଷାରକ। ଚାରି ପ୍ରକାର ଯବକ୍ଷାରୀୟ କ୍ଷାରକ ଥାଏ, ଗୋଟେ ହେଲା ଆଡେନାଇନ୍, ଗୁଆନାଇନ୍, ସାଇଟୋସିନ୍, ୟୁରାସିନ୍। ଏଇ ଚାରି ପ୍ରକାର କ୍ଷାରକ କଣ କଣ, ସେଟା ହେଲା ଆଡେନାଇନ୍। ଆଡେନାଇନ୍ର ସର୍ଟ ଫର୍ମରେ ଲେଖା ହଉଛି ଏ, ଗୁଆନାଇନ୍କୁ ଲେଖା ହଉଛି ଜି, ସାଇଟୋସିନ୍କୁ ଲେଖା ହଉଛି ସି, ୟୁରାସିନ୍କୁ ଲେଖା ହେଇଛି ୟୁ। ଆମେ ଆଉ ଟିକେ ବେଶୀ ପଢିବା ଯେତେବେଳେ ଜାଣିବା ଏ ବା ଆଡେନାଇନ୍ ସବୁବେଳେ ୟୁରାସିନ୍ ସାଙ୍ଗରେ ସଂଯୁକ୍ତ ହେଇଥାଏ, ଗୁଆନାଇନ୍ ବା ଜି ସବୁବେଳେ ସାଇଟୋସିନ୍ ସାଙ୍ଗରେ ସଂଯୁକ୍ତ ହେଇଥାଏ। ଆମେ ଏମିତି ବି ଲେଖିପାରିବା ୟୁ ଏ ସାଙ୍ଗରେ ସଂଯୁକ୍ତ ହେଇଥାଏ ଏବଂ ସି ଜି ସାଙ୍ଗରେ ସଂଯୁକ୍ତ ହେଇଥାଏ। ଏଇ ଚିତ୍ରରେ ଆମେ ଦେଖିପାରିବା ଯେ ଜିଟା ସି ସାଙ୍ଗରେ ସଂଯୁକ୍ତ ହେଇଛି, ୟୁ ଏ ସାଙ୍ଗରେ ସଂଯୁକ୍ତ ହେଇଛି, ଏ ୟୁ ସାଙ୍ଗରେ ସଂଯୁକ୍ତ ହେଇଛି, ସି ଜି ସାଙ୍ଗରେ ସଂଯୁକ୍ତ ହେଇଛି, ୟୁ ଏ ସାଙ୍ଗରେ ସଂଯୁକ୍ତ ହେଇଛି। ଯେମିତି ଆମର ଲକ୍ ଆଣ୍ଡ କି ଥାଏ, ଗୋଟେ ତାଲା ତାର ଗୋଟେ ସ୍ପେସିଫିକ ଚାବି ସାଙ୍ଗରେ ଖୋଲିଥାଏ ବା ସଂଯୁକ୍ତ ହେଇପାରେ, ସେମିତି ଏଠି ଆଡିନାଇନ୍ ସବୁବେଳେ ୟୁରାସିନ୍ ସାଙ୍ଗରେ ସଂଯୁକ୍ତ ହୁଏ ଏବଂ ଗୁଆନାଇନ୍ ସବୁବେଳେ ସାଇଟୋସିନ୍ ସାଙ୍ଗରେ ସଂଯୁକ୍ତ ହୋଇଥାଏ।
आमर आरएनए केते प्रकार अछि हमें देखिबा गोटे हैला आमर राइबोसोमल आरएनए ताकु शॉर्ट फॉर्म रे आरआरएनए बोली कहा जाए जेतु राइबोसोम रे थाए ताकु कहा जाए राइबोसोमल आरएनए एटा हमें देखिया लिखाई छि राइबोसोम रे जो आरएनए थाए ताकु राइबोसोमल आरएनए बोली कहा जाए आ गोटे हैला बा स्थानांतरण आरएनए ताकु शॉर्ट फॉर्म रे कहा जाए टीआरएनए या कौन करे एमिनो अम्ल और केतेक एंजाइम सहयोग रे मिसी पुष्टिसार तयारी करी थाए एटा होची एमआरएनए बा मेसेंजर आरएनए ओडिया रे ताकु वार्तावह आरएनए बोली कहा जाए शॉर्ट फॉर्म रे हैला एमआरएनए एमआरएनए रो कार्य होची डीएनए रु से निर्देश आनिबो बा मेसेज आनिबो बा वार्ता नै के आसीबो कोष जीवक रे पहुंचे एवं राइबोसोम संगे रे मिसी पुष्टिसार तयारी करे डीएनए ताकु जो पुष्टिसार तयारी करिया पें कहिबो से राइबोसोम संगे रे मिसी की से पुष्टिसार तयारी करिथे विभिन्न प्रकार पुष्टिसार अछि आमे एथि आउ गोटे चित्र देखिबा एरा होछि राइबोसोम पुराटा होछि राइबोसोम राइबोसोम भितरे किपरि प्रोटीन तयारी होछि ए ऊपर भागटा होछि हमर लार्ज सब यूनिट एवं तळटा होछि स्मॉल सब यूनिट आ भितरे किमिति प्रोटीन तयारी होछि एमआरएनए बा मेसेंजर आरएनए डीएनए थरु निर्देश नै के आसिला एटा होछि टीआरएनए टीआरएनए होछि ट्रांसपोर्ट आरएनए जे कि अमीनो एसिड को बहन करिछि हम पढ़िले आरएनए रे चारि प्रकार क्षारक अछि गोटेला एडिनाइन गुआनाइन साइटोसिन आ गोटेला यूरासिन हम पढ़िले ए सबबेले यूरासिन संगे संयुक्त हुए गुआनाइन साइटोसिन संगे संयुक्त हुए ए भला सी गुआनाइन संगे संयुक्त हबो यूरासिन एडिनाइन संगे संयुक्त हबो तो एमआरएनए रे ए क्षारक सब अछि जे कि टीआरएनए रो क्षारक संगे संयुक्त हेबो आमे जदि धरिबा ए जो पिंक कलर आमे देखुचु ताकु जदि एडिनाइन नबा इडा कु नबा गुआनाइन आकु नबा साइटोसिन ताहले टीआरएनए रो प्रथम रे कोन थिबो यूरासिल थिबो सेकंड रे थिबो जी संगे संयुक्त माने से थिबो साइटोसिन साइटोसिन जदि एटा अछि ताहले एथिरे थिबो गुआनाइन ता माने एथिरे यू सी आउ जी थिबो जेतोरे आसीबो एठी ए संगे ए टीआरएनए टी संयुक्त हबो एठी हमें देखिबा ऑलरेडी गोटे टीआरएनए संयुक्त है कि तारो अमीनो एसिड बाहरी सरलाणी एटा सेकंड ये भी एमआरएनए संगे रे एठी संयुक्त है जायछि तो एमआरएनए रे जो क्षारक सब अछि ताकु कह जाउछि कोडन एवं टीआरएनए रे जो क्षारक अछि ताकु कह जाय एंटीकोडन तो कोडन एंटीकोडन मिसिला परे अमीनो एसिड बाहर की से माने ताकर उडे चेन तयारी करिवे जेम कि हमर लॉक एंड की थाए जो ताला गोटे ताला सबले तारी चाबी संगरे खोले सेमती हमर कोडन एंटीकोडन मिसिकी थाए जदि हमर कोडन रे ए ए सी थिबो ताहले तार एंटीकोडन रे यू यू जी थिबो जदि एंटीकोडन रे यू जी यू थिबो ताहले ये आ संगरे मिसी पारिबो नाही तो जेतेबेले ट्रांसपोर्ट आरएनए अमीनो एसिड को नै के आसुची से माने परस्पर स संयुक्त होई कि गोटे चेन तयारी करूछंती एवं से चेन टा कंप्लीट हला परे गोटे प्रोटीन तयारी होउची आमे वीडियो क्लिप देखिबा टीआरएनए एमआरएनए संगरे मिसी की किपर प्रोटीन तयारी करूची।
एटा होची गोटे एमआरएनए थिबा कोडन एयूजी तारो ऑपोजिट आसीबो एंटीकोडन ए संगरे यू मिसिबो यू संगरे ए एवं जी संगरे सी मिसिबो एटा कोडन हले एटा हबो एंटीकोडन हमें देखिबा टीआरएनए आसीथिस केमती मेसेंजर आरएनए संगरे मिसिबो कोडन एंटीकोडन मिसिकी प्रोटीन तैयारी हबे এটা প্রোটিন র গটি চেইন ইয়ারি হব আমি এবে লাইসোজোম বিষয়ে পড়িবা প্রাণী কোষরে লাইসোজোম থাকে এটা হচ্ছে লাইসোজোম র চিত্র বড় আকারে করা যাইছি এটা সাধারণত প্রাণী কোষরে থাকে এবং ঝিল্লি দ্বারা আবৃত অনেক প্রকার পাচক এনজাইম থাকে लाइसोजोम भितरे पाचक एंजाइम बा ताकु डाइजेस्टिव एंजाइम बोली कुहा जाय ए जो पाचक एंजाइम केमिति तयारी हेतै एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम रे राइबोजोम रे ए एंजाइम तयारी हेतै ए देख लेखाइ छी ए एंजाइम अमसृण एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम रे थिबा राइबोजोम गुडी करे संश्लेषित होई गल्की बॉडी माध्यम रे लाइसोजोम को आसी थाए ए जो हमें पढ़िले पाचक एंजाइम टा हमें जानी छु जे एटा होची एन रॉ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम रॉ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम संगे रे राइबोजोम मिसी की थाए ए राइबोजोम राइबोजोम रे पाचक एंजाइम तयारी हुए एवं तहा गल्की बॉडी पक्को आसे गल्की बॉडी रु से एंजाइम अमर आसे लाइसोजोम पाकु को आसी थाए तो लाइसोजोम रे को एंजाइम थाए पाचक एंजाइम बा डाइजेस्टिव एंजाइम थाए तार कार्य कोन कोनोसी कारण रु जीवकोषटी क्षतिग्रस्त बा रुग्ण होई पड़िले लाइसोजोम रे थिबा एंजाइम गुडी को जीवकोष रे थिबा विभिन्न जैविक अणुर पचन घटाई थांती जदि कौनसी कारणरु कोष जीवकटी क्षतिग्रस्त हो जाए बा रुग्ण हो जाए ताहेले लाइसोजोम कोन करे पचन एंजाइम बाहर करी ताकु तार विघटन हटाई थाए तेनु लाइसोजोम को पाचक थली बोली कुहा जाए बा डाइजेस्टिव वैक्यूल बोली ताकु कुहा जाए से क्षत कोष मृत कोष मानकु मध्य पचन करिथे सेथिपाय ताकु कुहा जाय आत्मघात थळी बा सुइसाइडल बैग बोली कुहा जाय थाय माने करो ए कोषरे बि कोनोसी कारणरु कोषर विभिन्न अंगिका सबु नष्ट होइ गला एवं से कोष कोनोसी काम रे सहाय्य करि पारिबो नाही एवं एहा ता पाखरे थिबा विभिन्न कोषकु मध्य नष्ट कर देई पारे সেই সময়ের লাইসোজোম কোন করে কোষ ভিতরে নিজে ফাটি যায় এবং এনজাইম সবু বাহারি পড়ে এনজাইম সবু কোষ জীবকু ভিতরকু বাহারি যায় এবং তাহা কোষকু নষ্ট করে দেই থাকে সেইতি পে সে যেহেতু নিজে যে কোষরে থাই সে থাই সেই কোষকু নষ্ট করে থাকে তাকু কোয়া যায় আত্মঘাতী থলি বা সুইসাইডাল ব্যাগ বলি কোয়া যায় এটি আমি দেখিবা কেমিতি সে নষ্ট করছি ব্যাকটেরিয়া কু এটা হচ্ছে কোষ কোষ ভিতরে ব্যাকটেরিয়া পসিলা সেতবে লাইসোজোম কোন করিব বিভিন্ন এনজাইম ক্ষরণ করিব এবং সে ব্যাকটেরিয়া কু নষ্ট করিব এটা হচ্ছে গুটে প্রাণী কোষ প্রাণী কোষরে বহুত গুড়ে দূষিত পদার্থ বেলে বাহারি থাকে এবং কতক দূষিত পদার্থ কোষ পাই ক্ষতিকারক মধ্যে হই থাকে সে দূষিত পদার্থ গুড়ি কু সফা করিয়া কু পড়ে এবং কতক সময়ের বাহার মধ্য
कोष को केतेक क्षतिकारक पदार्थ पशि आसंती जहाँ भीतर को आसी कोष को बहुत क्षति पहुंचाई थाए। से क्षतिकारक पदार्थ को कोष किपरी फेस करे आमे देखिबा एटा होची से कौन लाइसोजोम। लाइसोजोम होची से अंगिका जे कि क्षतिकारक पदार्थ को सफा करी थाए। लाइसोजोम रे बहुत प्रकार एंजाइम थाए जे कि डाइजेस्ट कर दिए। एटा होची गोटे बैक्टीरिया कोष भितर को पसी आसिला एवं केतेक कोष अंगिका भी जेतेले नष्ट हो जाए लाइसोजोम से मानकु मारी थाए बा तांकु नष्ट कर दिए। आउ केते बेले कोन हुए बेले निजस्व काम ठीक भाव जदि कोष करि न पारे ताहेले कोष आउ ठीक भाव रे तार किछि कार्य करि पारिबनि जहा फल रे से पाखरे थिबा कोष मानक मध्ये क्षति पहुंचाई थाए। से समय रे लाइसोजोम कोष भितरे फाटी जाए। लाइसोजोम फाटी गले ता भितरे एंजाइम सब कोष जीवक मध्य को पलै आसे एवं कोष को से पूरा नष्ट कर दे थाए। सेथि पय लाइसोजोम को सुइसाइडल बैक बोली कहा जाए। तापर हम पढ़ा लवक। मुख्यतः यह उद्भिद कोष रे देखा जाए। यह दुई प्रकार अच्छी गोटे वर्णहीन लवक बा ल्यूकोप्लास्ट आ गोटे रंगीन लवक बा क्रोमोप्लास्ट। आम देखा ये चित्र मध्यम बुझाई एटा होची प्लास्टिड बा लवक। यह दुई प्रकार अच्छी गोटे ल्यूकोप्लास्ट आ गोटे क्रोमोप्लास्ट। यह विभिन्न खाद्य पदार्थ को स्टोर करके रखे एवं वर्णहीन लवक यार रंग न थाए। क्रोमोप्लास्ट होची विभिन्न प्रकार कलर जामे उद्भिद रे जो विभिन्न प्रकार कलर देखी था फूल फल पर जहा जहा कलर पदार्थ देखु से क्रोमोप्लास्ट थाए। जो थे कलर न थाए से जाक सब ल्यूकोप्लास्ट रे तैयारी। ल्यूकोप्लास्ट आम देखा उद्भिद चेर एवं अग्रे बढ़ुवा केतेक पदार्थ से माने कलर न थाए धला देखा जाए सीटा सब ल्यूकोप्लास्ट तैयारी। आम उदाहरण भी नहीं पार आम आलू आलू भितर स्टार्च स्टोर होता ल्यूकोप्लास्ट बा तार कौन रंग न थाए सीटा हूँ ल्यूकोप्लास्ट। तापर क्रोमोप्लास्ट हूँ आम बैगण देखा बैगण रूपर चोपारे भाओलेट कलर अच्छी से गोटे प्रकार क्रोमोप्लास्ट तैयारी। किंतु बैगण को आम जब काटी दबा ता भीतर पदार्थ धला देखा जाए से ल्यूकोप्लास्ट तैयारी। एटा गोटे फूल चित्र विभिन्न प्रकार रंग फूल देखु समस्ते क्रोमोप्लास्ट तैयारी। आउ केतेक परिबा जेंति गाजर बीट एमाने माटी तले हेथांती तांकर भी रंग थाए एमाने भी क्रोमोप्लास्ट तैयारी। आम उद्भिद जितक कलर जिनिस देखिबा रंग सब देखिबा सब क्रोमोप्लास्ट तैयारी एवं जितक रंगहीन वर्णहीन से माने सब ल्यूकोप्लास्ट तैयारी। क्रोमोप्लास्ट आउ गोटे उदाहरण होची क्लोरोप्लास्ट जे कि उद्भिद को खाद्य रांधिबारे साहाज्य करे फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया रे साहाज्य करे। उद्भिद रे जो रंग अछि आमे जानछु सबुज रंग ताकु क्लोरोप्लास्ट बा क्लोरोफिल थिबारु उद्भिद रा रंग पत्र रा रंग सबुज देखा जाय थाए। उद्भिद रा पत्र ओ अन्यान सबुज अंश रे रहिथिबा रंगीन लवक को हरित लवक बा क्लोरोप्लास्ट कहा जाए। हरित लवक रे थिबा सबुज कणिका पत्र को सबुज रंग देबा सहित आलोक संश्लेषण प्रक्रिया बा फोटोसिंथेसिस रे मुख्य अंश ग्रहण करिथाय। हरित लवक को उद्भिद रा रंधन शाला कहा जाए कारण इथिरे फोटोसिंथेसिस माध्यम रे प्रक्रिया माध्यम रे खाद्य तैयारी होइथाय। क्लोरोप्लास्ट को आ गोटे कहा जाए अर्ध स्वयंचालित अंगिका बोली कहा जाए कारण यार निजस्व डीएनए राइबोसोम और केतेक एंजाइम थाए एथिपई ताकु अर्ध स्वयंचालित अंगिका बोली कहा जाए एवं निजे पुष्टिसार तैयारी करि पारे।
आ पूर्वर आम आउ गोटे अंगिका विषय पढ़ी अर्ध स्वयंचालित अंगिका कहुए से माइटोकॉन्ड्रिया तर निजस्व डीएनए एवं राइबोसोम अच्छी से भाई क्लोरोफिल निजस्व डीएनए राइबोसोम एंजाइम अच्छे जहाँफल पुष्टिसार या आम ये चित्र देखा यहाँ हूँ प्लांट प्लांट पत्र पत्र को बड़ कर देखाई विभिन्न कोष सब देखा इथरे क्लोरोफिल अच्छी तो क्लोरोफिल भितर कौन कौन था आम देखा आर या भी द्विस्तरीय गोटे इनर मेम्ब्रेन आ गोटे आउटर मेम्ब्रेन अच्छी दिटा स्तर अच्छी ता भितरे कॉइन आम जब थाक थाक करके थोबा जमी देखा सेमती थायलोकोर सब अच्छी गोटे गोटे थायलोकोर सब अच्छी यहाँ हूँ गोटे गोटे थायला कॉइल सब उपरकू खंजी अच्छा पूराटा मिसले कहुए ग्रानम बोली कहुए प्रत्येक ग्रानम संयुक्त होइछि स्टोमा स्टोमा लामेला संगरे संयुक्त होइछि आ संगरे संयुक्त होइछि एवं एवं स्टोमा एवं ग्रानम मझीरे जो स्पेस अछि ताकु कहा जाए स्टोमा बोली कहा जाए। आज हम एतिकि रखिबा नेक्स्ट क्लास रे बाकी जहा रहला पढ़िबा।